हेलो दोस्तों। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जलसा डेमो। तो मेरा दोस्त आज हम आपको बताने वाले फ्रेंड, आपका कोई सा भी मोबाइल फ़ोन है उसमें दोस्तों कॉल के दौरान आपकी आवाज़ नहीं आती, यानी कि आपको कोई कॉल कर रहा है तो दोस्तों उस दौरान आपको सुनाई नहीं देगी, आपको आवाज़ नहीं आएगी, रिंगटोन्स नहीं बजेगी। रिंगटोन्स में प्रॉब्लम क्या दोस्तों आपको जो है कि प्रॉब्लम है, इसको आप किस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकते हो, आइए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कंप्लीट बताते हैं। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर एंड वहीं से आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो लेट स्टार्ट। कॉल आती है तो उस दौरान बजती नहीं है, तो सिंपली आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। सेटिंग पर आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थोड़े नीचे की ओर अलाउ कर यहाँ पर आ जाना है। तो यहाँ है ऐप्स, तो सिंपली आपको ऐप्स पर आने के बाद दोस्तों यहाँ है मैनेज ऐप्स, या फिर दोस्तों आपका ऐप मैनेजमेंट, या फिर और भी कुछ आपको सेटिंग्स देखने को मिल सकती हैं, लेकिन दोस्तों आपको इस पर आ जाना है। तो सिंपली इस पर क्लिक करने के बाद तो आपको थोड़ा यहाँ पर ये आपका यानी कि जो ऐप्स हैं वो दोस्तों लोड होंगे एंड देन आपको थोड़ा नीचे की ओर आ जाना है। तो यहाँ दोस्तों आपको जो आपका यानी कि कॉल्स का ऑप्शन है उस पर दोस्तों आपको, तो दोस्तों आपको ये मोबाइल फ़ोन में ये कॉल के नाम से भी हो सकता है, या फिर दोस्तों फ़ोन के नाम से भी हो सकता है, या फिर दोस्तों कोई और भी आपको देख लेना है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर है फ़ोन सर्विस, तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों हमारी जो यहाँ पर ये स्टोरेज है, तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर क्लियर डाटा कर लेता हूँ। तो इससे दोस्तों आपको क्लियर डाटा एंड क्लियर कैचे से आपका कोई भी यहाँ पर डाटा इरेज नहीं होगा, नहीं आपके दोस्तों यहाँ से कॉन्टैक्ट रिमूव होंगे। तो इसको कर लेना है एंड दोस्तों देन आपको यहाँ पर जो फोर्स स्टॉप है इसको कर लेना है। तो आपको यहाँ से एक दो इनको कर लेना है। तो इनको करने के बाद दोस्तों यहाँ है नोटिफिकेशन एंड देन आपको जो है यहाँ से नोटिफिकेशन को भी सभी को अलाउ कर देना है। तो नोटिफिकेशन को अलाउ करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से बैक आ जाना है। तो बैक आने के बाद दोस्तों अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपने जो यानी कि कंट्रोल सेंटर है उस पर एक बार आपको देख लेना है। यहाँ से आपका यानी कि जो ये है दोस्तों आपका म्यूट, ये वाला तो आपका जो है कि यहाँ पर ऑन नहीं है। एंड और भी दोस्तों यहाँ पर कई ऑप्शंस होते हैं, जैसे दोस्तों हमारा वाइब्रेट है, तो वाइब्रेट पर यदि दोस्तों कुछ इस तरीके से है तो दोस्तों आपको यहाँ से वाइब्रेट हटा लेना है। तो दोस्तों यहाँ हमारा जो मोबाइल फ़ोन है वो DND पर है, तो मैं इसको दोस्तों यहाँ से DND को भी हटा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ से DND को हटाएंगे तो जो हमारी यहाँ पर जो हमारा 80% वर्क है वो दोस्तों लगभग यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। तो यदि दोस्तों आपके में फिर भी रिंगटोन्स नहीं प्ले हो रही है, कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है, तो सिंपली आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर देना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपनी जो यहाँ से इनकी जो वॉल्यूम्स हैं उनको एक बार आपको देख लेना है। यदि दोस्तों आपकी कुछ इस तरीके से है तो आपको यहाँ से इसको फुल कर लेना है। फुल करने के बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन है साइलेंट एंड DND। तो यदि दोस्तों आपका यहाँ से जो साइलेंट एंड DND है इनमें से किसी यहाँ पर है, इनमें से किसी एक पर है, तो आपको दोस्तों यहाँ से इसको हटाकर रेगुलर पर कर देना है। तो ताकि दोस्तों आपका जो यहाँ पर रिंगटोन्स है साउंड है वो दोस्तों नॉर्मली वर्क करे। तो यहाँ से आने के बाद दोस्तों आपको बैक आ जाना है। यहाँ दोस्तों रिंगटोन्स, तो रिंगटोन्स पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों आप किसी भी रिंगटोन्स को सेट कर सकते हो। तो रिंगटोन सेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से आप दोस्तों लोकल रिंगटोन सेट कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप यहाँ से मोबाइल की सेट करना चाहते हो तो दोस्तों आप यहाँ से किसी भी रिंगटोन्स को सेट कर सकते हो एंड बैक आ जाना है। तो आपकी दोस्तों रिंगटोन्स है वो दोस्तों यहाँ पर सक्सेसफुली सेट हो चुकी है। तो सेट होने के बाद दोस्तों आपको और भी यहाँ पर देख लेने हैं, यदि कोई आपकी और इनमें से एडिशनल सेटिंग्स में से कोई दोस्तों और यहाँ पर यानी कि ऑन ऑफ है तो उसको भी दोस्तों आपको यहाँ से एक बार सेट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ से आपको इनकी जो वॉल्यूम्स हैं उनको देख लेना है। एंड दोस्तों यदि आपके मोबाइल फ़ोन में जो आपकी यानी कि रिंगटोन्स है वो दोस्तों प्रॉपर वर्क करेगी, आपकी वॉल्यूम्स को भी एक बार देख लेना है। तो आपकी दोस्तों जो यहाँ पर आवाज़ कॉल आएगी, किसी की भी कॉल आएगी तो दोस्तों आपको आवाज़ सुनाई देगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर जो है कि जो ये रिंग प्रॉब्लम थी, कॉल आने पर आपकी आवाज़ नहीं बजती थी, तो उसको आप सेट कर सकते हो। आई होप आपको छोटी सी वीडियो पसंद आएगी। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, बाय।